हेलो एवरीवन, निधि के चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ब्रेड से बना हुआ बहुत ही टेस्टी नाश्ता, जिसे हमने केवल 5 मिनट के अंदर ही बनाकर तैयार कर लिया है। ब्रेड का ये नाश्ता झटपट से बनकर तैयार हो जाता है और खाने में ये बहुत ही स्वादिष्ट और कुरकुरा है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और कॉमेंट करके बताना ना भूलें। इसे बनाने के लिए हम सबसे पहले स्टफिंग बना लेंगे। तो हमने यहाँ पर मैश किए हुए 2 से 3 आलू ले लिए हैं, उबले हुए। एक कटा हुआ प्याज ले लिया है हमने, एक कटी हुई हमने गाजर ले ली जिसे हमने कद्दूकस कर लिया है, एक कटी हुई मिर्च ले ली है, हरा धनिया ले लिया है हमने। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। हम स्पाइसेस और सब्जियां आप अपनी मनपसंद डाल सकते हैं इसमें। अब हम इसमें रेड चिली डाल देंगे ½ टी स्पून। चाट मसाला से ये बहुत ही टेस्टी लगेगा, तो ½ टी स्पून चाट मसाला डाल देंगे। इतना ही हम सामान डाल रहे हैं इसमें। आप चाहें तो अपनी मनपसंद वेजिस स्पाइसेस डाल सकते हैं। बच्चों के लंच बॉक्स में, सुबह के ब्रेकफास्ट या टी टाइम स्नैक्स के लिए एकदम परफेक्ट रेसिपी है ये। अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स हो गया है, तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने ब्रेड के स्लाइस ले लिए हैं। अब इनके जो साइड के एजेस हैं हम इन्हें कट कर लेंगे। ब्रेड आप यहाँ पर फ्रेश ही इस्तेमाल करें। फ्रेश ब्रेड इस्तेमाल करने से ये बहुत ही आसान तरीके से बन जाएगा, नहीं तो ये टूटेंगे। तो हमने इनके सारे एजेस कट कर लिए हैं। अब आप इन एजेस का ब्रेड क्रम्ब भी बना सकते हैं। तो इन्हें एक रोलिंग पैन से अच्छी तरह से हम बेल लेते हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही पतला हमने इसे बेल लिया है। अब हम इसके साइड साइड में पानी लगा लेते हैं। बहुत ज़्यादा पानी ना लगाएं, थोड़ा थोड़ा करके ही पानी लगाएं। अगर आप चाहते हैं तो आप इसमें मैदे का घोल भी लगा सकते हैं, लेकिन पानी से भी ये बहुत ही आसान तरीके से बन जाता है। तो जो हमने आलू का मिक्सचर बना कर रखा था वो अब इसमें हम भर लेते हैं इस तरह से। बहुत ज़्यादा ओवर ना भरें। अच्छी तरह से हम इसको रोल कर देंगे इस तरह से, और ये इजीली ही अच्छी तरह से स्टिक हो जाता है, इसलिए आप बिल्कुल भी चिंता ना करें। थोड़ा सा पानी लगाकर हम इसको अच्छी तरह से स्टिक कर लेंगे। ये देखिए, आइट साइड से भी हम अच्छी तरह से पानी लगाकर इसी तरह से स्टिक कर लेंगे। आप मैदे का घोल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, वरना ये पानी से देखिए इस तरह से इसको अच्छी तरह से हम चिपका लेते हैं। ये देखिए, ये बहुत ही आसान तरीके से चिपक गया है और ये बिल्कुल भी फ्राई करते समय नहीं खुलेगा। तो इसी तरह से हम सारे हमारे रोल पेटीज बना लेते हैं ब्रेड की। इसे रख देते हैं साइड में और इसी तरह से हम सारे बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए सारे बनकर तैयार हो चुके हैं। इन्हें हम फ्राई कर लेते हैं। आप इन्हें सेलो फ्राई भी कर सकते हैं। तेल को अच्छी तरह से गर्म होना चाहिए, बिल्कुल भी मीडियम तेल ना रहे, नहीं तो ये ब्रेड तेल एब्जॉर्ब कर लेगी। तेल अच्छी तरह से गर्म है और 2-2 करके हम इसमें तल रहे हैं। आपकी कढ़ाई बड़ी है तो अपने हिसाब से आप कर सकते हैं। और ये 2 मिनट के अंदर ही फ्राई हो जाता है, तो तेल का टेम्परेचर सही रखें और जल्दी से पलट लें। ये देखिए, और ये ब्रेड बिल्कुल भी तेल एब्जॉर्ब नहीं करता है, तो आप बिल्कुल ना सोचें कि तेल बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब कर लेंगे ये। तो इस तरह से देखिए गोल्डन जल्दी से ये हो गए हैं 1 मिनट के अंदर ही। तो इसी तरह से हम सारे गोल्डन और क्रिस्प इनको तैयार कर लेंगे और ये इतने कुरकुरे, इतने क्रिस्प बनते हैं। आप इन्हें अपने घर पर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये अच्छी तरह से देखिए फ्राई हो गए हैं। इन्हें निकाल लेते हैं बाहर और इसी तरह से हम सारे बनाकर तैयार कर लेंगे। तो लीजिए, बनकर तैयार है हमारा ब्रेड का बहुत ही कुरकुरा टेस्टी नाश्ता, जिसे मैंने हरी चटनी और सॉस के साथ सर्व किया है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बच्चों को ये बहुत पसंद आने वाला है। अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल में नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को लाइक भी कीजिएगा, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करना ना भूलें। तो मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग। बेल बटन दबाना ना भूलें।